ये कुछ लाइन मेरे दुश्मनों के लिए कि तुम शेर की खाल में भी कुत्ते हो, तुम क्या दहाड़ लोगे। और ये खड़ा तुम्हारे सामने तुम्हारा बाप, बताओ क्या उखाड़ लोगे। मुंह से निकली हर बात सच्ची नहीं होती, और मैं तुम्हें पसंद नहीं तो कोई बात नहीं, हर किसी की पसंद अच्छी नहीं होती। हमसे मिलने आओ तो अपने कलेजे की आग को ठंडा करके आना, वरना हम तो 100 नंबर की गाड़ी में बैठ कर जाएंगे, लेकिन तुम 108 में लेट कर जाओगे। सब लड़कियों पर मरते थे, मैं पैसों पर मरता था, और वो कहते हैं तुम मेरी बराबरी के नहीं। बात तो सही है, ये सब मैं चौथी में करता था। मैं किस्सा नहीं पूरी कहानी हूँ, मैं दिखने में शरीफ हूँ लेकिन हरामी हूँ। किसी मुसीबत में हो तो मुझे बस कॉल करना, पुरानी बातें भूल कर मैं तुम्हारे साथ चल दूंगा। स्वभाव का बहुत अच्छा हूँ, स्वभाव का बहुत अच्छा हूँ मैं, तुम मुझे बस धोखा मत देना, वरना हथेलियों में रखूंगा और मसल दूंगा। टीपू किंग गुना, टीपू किंग गुना। हमने तो कहा था हम किसी का एहसान नहीं लेते, पर कुछ लोग जो ये कहते थे तुम रात को 12 बजे फोन करना और तुम्हें तुम्हारे घर के नीचे मिलूंगा। बुरा वक्त क्या आया, ये तो दिन में भी दिखाई नहीं देते। टीपू किंग गुना।